है जगलेश्वर के पास आने के लिए कष्ट करें। अभी आप लोग देख सकते हैं हैप्पी टांडा का जो सेटअप लगा हुआ है खरियानी बाजार में। रोड पर भीड़ न लगाए भैया लोग, आप ही लोग के लिए हम लोग मंगाए इतनी दूर से, हैप्पी टांडा से आए हैं भैया। गाड़ी खड़ा किया जाता है कि आप लोग सजग रहिएगा, किसी के नजार में किसी का लफड़ा, आप ही लोग के लिए भैया हम लोग मंगाए हैं। प्रशासन से बहुत दबाव है, आप लोग कुछ भी राशि के कितने भी कमेटी के लड़के हैं टी शर्ट पहन कर पंडाल के पास चौपे रोड पर नजाम लगे, गाड़ी एक बार रोड पर लग जाएगी, टेस्टिंग होगा तो धीरे धीरे चलेगी। हेलो दोस्तों, अभी लोग देख सकते हैं, पीछे बताइएगा भैया, देख सकते हैं अभी साउंड चेक होने वाला है क्योंकि अभी फाटक बंद हो चुका है जगह और अभी गाड़ी रोड पे लगने वाली है क्योंकि यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा भीड़ हो चुकी है, तो इसलिए रोड पे अभी गाड़ी लगने वाला है। गाड़ी जब लग जाएगा रोड पे तब साउंड चेक होगा, तो आप लोग को साउंड चेक का वीडियो बने रही वीडियो में और जल्दी गाड़ी लेके चलो पंडाल के पास, पिकअप डीजे के पीछे पंडाल के पास भैया पिकअप गाड़ी को मिलता रहेगा। डीजे की जो पिकअप गाड़ी है उसको पंडाल आराम से रुक जाइए भैया, मैजिक में बच जाएगा। बाजार के चीलर को धूल चटाया है मैंने, टांडा के खटमल को अपने पैरों में झुकाया है मैंने। बहुत फुदक रहे थे ये मच्छर, मार्केट से इनका नाम मिटाया है मैंने। अब है हैप्पी डीजे टांडा शहर जिला अम्बेडकर नगर वाले। बजरंग